तो देख सकते हैं कि एक और लैपटॉप है हमारे पास डेल का। क्या मॉडल है उसको हम जानते हैं, तो कृपया लास्ट तक वीडियो देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे पावर ऑन से रिलेटेड इशू है, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये सारे लैपटॉप पहले से परफॉर्म किए हुए हैं, ट्राई कर चुके हैं रिपेयर करने के लिए। तो चलिए इसको अडेप्टर हम लगा के चेक कर लेते हैं विदाउट डीसी पावर सप्लाई। ओके, तो इधर तो इसमें भी देखेंगे तो अडेप्टर भी इसका ठीक। तो ये रहा अपना अडेप्टर, इसमें लगाया तो लाइट तो आ गई। यहाँ पे देखिए लाइट आ चुकी है, अगर आप देखेंगे इधर लाइट आ चुकी है। ओके, ये देखिए लाइट आ चुकी है। ओके, तो देखिए यहाँ लाइट आ चुकी है। तो चलिए ऑन करके देखते हैं क्या दिक्कत है। तो देखिए ऑन हो चुका है परफेक्टली, ये देखिए, और डिस्प्ले भी आ चुका है। तो इसी में पावर ऑन से नहीं, इसका डीसी जैक की प्रॉब्लम है जहाँ तक हमें लग रहा है। आपको टाइम कम टाइम में बता दे रहा हूँ कि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो। तो देखिए इसको अभी थोड़ा सा इधर रोटेट करूँगा, देखिए तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो ये भी किसी ऑर्गेनाइजेशन का ही है, ठीक है। तो जैसे अभी लाइट डिम हो गई थी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ऐसा कुछ नहीं देखने को हमें मिल रहा था। तो ये है हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे निकालेंगे तो देखिए डिम हो गई, तो लगाने तो ऐसा नहीं हो रहा। तो यहाँ पे देख रहे हैं ये चार्जिंग भी प्लग इन दिखा रहा है, ठीक है। देखेंगे तो चार्जिंग भी प्लग इन दिखा रहा है परफेक्टली यहाँ पे। और इधर से लैपटॉप का एडाप्टर यहाँ से मूव करने पे देखिए वाइड एंगल में चले तो चार्जिंग पे कोई इफेक्ट नहीं आ रहा। जैसे यहाँ निकालेंगे तो क्या होगा, वहाँ से हट जाएगा, देखिए। तो यानी कि ठीक है, लैपटॉप में हो सकता है उसका पावर केबल वो ख़राब हो। तो इस तरह से अब मैं फाउंड होके मिल गया लैपटॉप, इसमें कोई इशू नहीं है। तो फ़िलहाल मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी तो हमें इसमें कोई इशू मिला नहीं, तो हम सोचें कि आज कंप्लीट प्योर वीडियो देखने को मिलेगा तो बनाएंगे। थैंक यू। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच टू एवरीवन।